अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हो सब दोस्त? खैरियत से हो? न्यू सैंपल आपके लिए मंगवाया है और बहुत ही ज़बरदस्त और लंबी दुम वाले और जो सींगों वाले होते हैं ना टाइगर, माशाल्लाह वैसे के वैसे माशाल्लाह देख सकते हैं। ये दुम देखें, इस तरह के माशाल्लाह कम मिलेंगे आपको। पूरे पाकिस्तान में इस तरह के सैंपल नहीं होते। ये स्पेशली आप सब भाइयों के लिए मंगवाए हैं माशाल्लाह। आप चीज़ें देखें, इसमें 4 फीमेल हैं और 2 मेल हैं और सारे ज़बरदस्त और न्यू सैंपल माशाल्लाह आप देख सकते हैं। और ये जो न्यू आए हुए ना लंबे दुम वाले और बड़े बड़े सींगों वाले, ये माशाल्लाह ये वो चीज़ें माशाल्लाह शामिल हैं। तो वीडियो अच्छी लगे लाइक कर दें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। सजावल गोट फार्म डेरा गाजी खान की एक न्यू वीडियो। अभी रब्ता करें, मेरा नंबर है 0336 80 56 786। जो सींगों वाले हैं ना वो दोनों मेल हैं। जो ये गोनी नज़र आ रही है ये फीमेल है चारों। आप देखें ना, चारों के कान देखें, खूबसूरती देख लें माशाल्लाह। बहुत प्यारी चीज़ें माशाल्लाह शामिल है और बहुत ही खूबसूरत, अच्छी क्वालिटी अल्हम्दुलिल्लाह, बेहतरीन चीज़ें और प्योर नस्ल माशाल्लाह ये होती है हमारे पास माशाल्लाह। नस्ली जानवर हैं। इनका चेहरे दिखाओ यार, इधर ही माशाल्लाह चेक कर लें। बहुत प्यारी चीज़ें, खूबसूरत हैं और कक्के में माशाल्लाह नुकरे हैं सारे के सारे। चेहरे देखें सब के माशाल्लाह माशाल्लाह। ये देखें जी, सींगों वाले जो ना वो मेल हैं और जो गोनी नज़र आ रही हैं वो फीमेल हैं। ये चेक कर लें माशाल्लाह, सारे जानवर बहुत प्यारे हैं। और ये कुल टोटल 6 दाना है, 4 फीमेल और 2 मेल हैं माशाल्लाह माशाल्लाह। ये देखें जी, न्यू सैंपल माशाल्लाह मंगवाया, न्यू सैंपल आपके लिए। ये देखें जी।